एक छोटे से गांव में एक गरीब किसान रहता था। उस खेत के पास एक बड़ा जंगल था। अरे ये फसल सूख रही है। एक दिन जंगल से एक बड़ा हाथी उसके खेत में आ गया। किसान पहले तो डर गया। अरे ये हाथी तो बहुत थका और भूखा दिख रहा है। ले भाई, थोड़े केले खा ले और पानी पी ले। अब अच्छा लग रहा है ना? हाँ, मैं बहुत खुश हूँ। मैं फिर आया, मदद करूं? हाँ आओ भाई, बहुत अच्छा। कुछ ही दिनों में किसान का खेत बहुत अच्छा हो गया और फसल खूब हुई। दयालु बनो तो मदद कहीं से भी मिल जाती है।